आप देख सकते हैं गाड़ियां खड़ी है और अब लोग जो है ना वही वो पैदल ही चल पड़े हैं थैना के लिए। तो अब ट्रैक्टर से थोड़ा जुगाड़ लगाएंगे इसको पीछे धकेलने के लिए। हेलो गुड मॉर्निंग, राम राम जी। स्वागत है आपका इस ब्लॉग के तीसरे दिन में। और हमारी जो सुबह है वो हो रही है क्वानू में और पीछे है चालदा महाराज जी का मंदिर और सामने खड़ी है हमारी गाड़ियाँ। और रात को हम नीचे आ गए थे सोने यहीं क्वानू में। यहाँ हमारी रिश्तेदारी वगैरह है, मेरे मामा हैं और एक हमारी यहाँ धिंटी है और दूसरी रिश्तेदारी भी है। और फिर हम रात को नीचे आ गए थे। तो सुबह के बज चुके हैं 6:30 और जाने के लिए हो गया है सब लोग रेडी। और हो रहा दोस्तों ऊपर हमारा गाँव। और ये नीचे है टॉस नदी। और अब हम पहुंच गए हैं कोटीछाड़ी डैम के पास और ये रहा डैम। और देख सकते हैं आप जो पानी है वो गंदा है क्योंकि बारिश बहुत ज़्यादा हो रही है, जिसकी वजह से जो पानी का फ्लो है वो काफ़ी तेज है और पानी बहुत सारा, जो पानी में जो कचरा है वो भी बहुत सारा है, गंदा पानी आ रहा है क्योंकि बारिश में फिर इधर उधर के नालों से पानी इकट्ठा ज़्यादा होता है। और इस रोड से गुजरते हुए आपको ना सामने हरिपुर, कालसी, विकास नगर, डाक पत्थर, बाड़वाला का और पीछे के जो जंगल है उसका बहुत ही सुंदर सा जो दृश्य है वो देखने को मिलता है। अभी हम जा रहे थे थैना और बीच में यहाँ पर रोड हो गया है बंद। पीछे आप देख सकते हैं गाड़ियाँ खड़ी है और अब लोग जो है ना वही वो पैदल ही चल पड़े हैं थैना के लिए, क्योंकि यहाँ से जो दूरी है थैना की वो ज़्यादा नहीं है। 1-1.5 किलोमीटर की दूरी यहाँ से है थैना की, तो पैदल ही चल पड़े हैं क्योंकि ये रोड तो अब शाम तक ही खुलेगा, जेसीबी आने में लग जाएगा टाइम। अब हम पहुंच गए हैं थैना में और सामने की तरफ रहा ये भव्य मंदिर। और यहाँ दोस्तों ये पीछे बहुत बड़ा पत्थर रखा हुआ है और जिसको कहते हैं कि एक लेडीज़ ने लाया है इस पत्थर को, वो भी जैसे हमारे वहाँ घास वगैरह या कुछ ढोने के लिए यूज़ करते हैं गिड्डी वगैरह, उस गिड्डी में इसको लाया है न्यारे के साथ। मतलब जो पशुओं के लिए चारा लाते हैं इधर उधर से गाँव के आसपास से, उस समय चारे के साथ इस पत्थर को एक लेडीज़ ने लाया है। और अब इतना बड़ा पत्थर है, इसको उठाना बहुत मुश्किल है। तो ऐसे ऐसे अद्भुत चमत्कार पहाड़ों में अलग अलग जगह देखने को मिलते रहते हैं। और भाई इसी पत्थर में शंख के लिए एक सुराग बना हुआ है जिसको बजाने पे कि शंख की आवाज भी निकलती है। ले चाचा दिखा दे शक्ति, कौश तो खूब ठोके तू भी। वाह जे। और अब हमारा चौरस में बैठकर जो शूट था और ड्रोन वाला शूट है वो दोनों भी कंप्लीट हो चुके हैं।
तो भाई अब हमारा जो थैना में शूट था वो भी ख़त्म हो चुका है और हमने यहाँ पे मंदिर के दर्शन भी कर लिए। अब दिन के बज रहे हैं 2 और हम यहाँ से चल पड़े हैं वापस। और रोड ख़राब था आते हुए, तो गाड़ियाँ हमारी 1-1.5 किलोमीटर पीछे ही रहेगी। अब हम चल रहे हैं अभी रास्ते में पैदल पैदल, फिर गाड़ियों तक पहुँचेंगे। यहाँ पे भाई बीच में एक जगह बड़े बड़े से पत्थर आ गए थे, तो थोड़ा बहुत तो तोड़ के काम चल गया था छोटी छोटी गाड़ियों को निकालने का। लेकिन जो हमारा ट्रैवलर है वो नहीं निकल पाएगा यहाँ, तो अब ट्रैक्टर से थोड़ा जुगाड़ लगाएंगे इसको पीछे धकेलने के लिए, और बात शायद बन जाएगी, क्योंकि बहुत बड़ा पत्थर था ये। थोड़ा सा और आने दो भाई। डाउन करो थोड़ा, लिफ्ट डाउन। इसका तो थोड़ा टायर देखना आगे थोड़ा ना आपने। चलो वो पास में कभी यार फिर भी यार आगे लाके ना को बताया हूं मैं। चलो बन पांच आराम से तो बताया उसे, आराम से टुकड़ टुकड़ में जाओ चढ़ने दो उसमें। अभी जान दो बे, अरे बाहर को रखो, बाहर को ना ना कुछ नहीं। अभी जान दो पड़े, नीचे को आना, तो नीचे को। तो भाई इस ट्रैक्टर की वजह से हमारी गाड़ी निकल गई। इन्होंने थोड़ा सा जोर लगाया और अपने पीछे इस बोझे वाले ट्राली को स्टैंड पे रखा। तो अब हम यहाँ से निकल चुके हैं और कम से कम हमारे यहाँ आधे से पौन घंटा लग गया इस पत्थर को हटाने में, क्योंकि काफ़ी बड़ा पत्थर था और हम भी पूरी तरह से गंदे हो गए। जैसा कि आप देख सकते हैं, हाथ भी पूरी तरह से छिल गए यहाँ पर। तो भाई शाम के 6 बजे हम पहुंच गए हैं घर और सब लोग अब गाड़ी से उतरेंगे। देख सकते हैं पूरी गाड़ी पैक थी। और ये है हमारे गांव के मासू महाराज जी का मंदिर, और इस पूरे वीडियो का लास्ट शूट होगा यहाँ पर हमारे गांव में। और हमारे गांव में भी भव्य मंदिर तैयार हुआ है 1.5 साल पहले। तो दोस्तों अब मैं पहुंच चुका हूं अपने घर और शाम का खाना भी खा लिया है, और आप लोगों ने ये जो पूरा शूट है वो देख लिया है, और आप लोगों को कैसा लगा है आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और मैंने आपको बहुत सारे मंदिरों के दर्शन भी करवाए हैं, वो भी आप कमेंट करके ज़रूर बताएं आपको इनमें से सबसे अच्छा मंदिर कहाँ का लगा। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए थैंक यू, बाय।